हेलो, वेलकम बैक टू द न्यू वीडियो। दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। तो यार चलो वापस आ गया मेरे पीछे। ये देखो शक्ल, देखो इसकी। हेलो गाइस। गाइस एक दो दिन हो गए यार, ढंग से वीडियो आ नहीं पा रहे थे। तो मैं एक चीज़ बताने वाला हूँ, वीडियो को पूरा देखना जरूर, एक बार ढंग से देखना और सब्सक्राइब कर लेना। काफ़ी टाइम से नहीं बोलता हूँ मैं, एक वीडियो में और बोला था, अभी भी कह रहा हूँ, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो दादा, सब्सक्राइब कर दो, थोड़ा सा और बाकी है, ठीक है। तो अब मैं एक चीज़ बताने वाला था, जो अपने NS के ऊपर जो वाइजर लगाया हुआ ना, जो ब्लैक वाला वाइजर मैंने अलग से लगवाया है, किले ठोक के, उसमें बताता हूँ उसमें क्या सीन चल रहा है, ठीक है। उसमें क्या है, मतलब आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही है। आपके भी साथ ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा, बताना ज़रूर, क्योंकि जब भी गाड़ी में स्टार्ट करता हूँ, चालू करता हूँ, चालू करने के बाद थोड़ा सा चलूँगा तो वाइब्रेशन की खाते हैं ना, जो आगे की नंबर प्लेट है वो तो हमेशा बजती है, खर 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 बजती रहती है। उसके ऊपर भी मेरे को वो कवर चढ़ाना पड़ेगा शायद, तो उसके बाद नहीं बजे। बाकी तो ऐसे नॉर्मल तो आवाज़ आ ही रही है, नंबर प्लेट तो बज ही रही है, खर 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 बजती रहती है। इसके अलावा जो ऊपर का वाइजर है, पिछली बार जब मैंने NS के ये दोनों साइड के इंडिकेटर चेंज करवाने के लिए जो वीडियो बनाया था, मुंह खुलवाया था, उस चक्कर में उस आदमी से, जानवर से पता ही नहीं कि ढंग से खोल ही नहीं पाया उसको। मुंह तो खोल के अलग कर लिया, पर अंदर से स्क्रूज नहीं खोल पा रहा था, इनको इंडिकेटर को बाहर नहीं निकाल पा रहा था। तो उसने वापस फिट करने के टाइम पे ऐसा नहीं देखा कि वापस फिट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, कुछ नहीं, लगा दिया जैसे कि तैसे। एक बार देखता हूँ, आवाज़ सुनाता हूँ आपको मैं, आवाज़ सुनना। हमारे प्लेयर देन बजाओ। ये तो इतने धीरे धीरे, एक बार देखना तो देखो यहाँ पे ये एक किल यहाँ पे और एक किल यहाँ पे, ये ठुकवा रखी थी। बाकी ये चीज़ मैंने यहाँ पे छोड़ रखा था ताकि ये बजे, मतलब ये ज़्यादा ख़राब नहीं हो यूँ करके। पर हुआ क्या सीन कि ये वाला जो अंदर का एरिया है, यहाँ से उस आदमी ने तोड़ दिया था। ये देखो यहाँ से भी अंदर हल्का हल्का टूटा सा दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा है तो यहाँ से टूटा हुआ है। ये देखिए, ये पूरा ऊपर हो जाता है। अब ये देखो, आवाज़ सुनो, खोखा पूरा बजता है और उसकी आवाज़ खर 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 कर, जैसे गाड़ी चलेगी तो ये आवाज़ चलेगा। ये देखो, बाकी ये नंबर प्लेट, तो इसके पीछे भी मैंने देखो ये आवाज़ कर दी है, जैसे बजेगी वाइब्रेट होगा आवाज़ करेगी। इसके पीछे भी मैंने एक बार लकड़ी डाल रखी है कि जिससे आवाज़ कम आए करके, पर कोई मतलब नहीं, बजती है। ये देखो नंबर प्लेट ढीली है। ये साले दोनों मिलके, भाई ये दोनों जो चीज़ें मिलके गाड़ी में जब स्टार्ट करता हूँ, वाइब्रेशन होता है ना, बहुत ख़राब लगता है। ये मतलब बहुत ज़्यादा आवाज़ करने लगे। कुछ ना कुछ ट्राई करते हैं, या तो मैं थोड़ा देसी जुगाड़ ट्राई करता हूँ कि कुछ ना कुछ आइडिया लगाऊँ इस पर, ठीक है। वीडियो को पूरी देखना, कुछ ना कुछ कोशिश करता हूँ मैं पूरी, ठीक है। तो भाई मैं तो खाली ऐसे ही जुगाड़ अपना रहा हूँ, जुगाड़ ट्राई कर रहा हूँ, उसकी वजह से आवाज़ बंद करने की कोशिश करूँगा। अगर हो जाती है तो ठीक है, जब तक चलेगा तब तक चलाऊँगा। बाकी इसके अलावा तो कहीं कहीं कोशिश करनी पड़ेगी नया लगाने की, ठीक है। ये देखना, ये रही टेप और ये रही 2 रुपये वाली चॉकलेट, ठीक है। अब मैं करूँगा क्या, एक बार तो इसको कर दूँगा मैं अच्छे तरीके से रैप, ठीक है। ये कर दिया रैप। अब इसी टेप को वापस उल्टा चलाऊँगा इस पर, ताकि गोंद वाला हिस्सा ऊपर आ जाए, ठीक है। तो गाइस ये देखो, ये कर दिया मैंने इसको उल्टा, पूरा रैप इस पे। अब ये कर दिया एक तरह से जुगाड़, ठीक है। अब दिखाता हूँ मैं इसको कैसे लगाने वाला हूँ, चलो देखो। अब ये रहा, अब इसमें डाल देता हूँ मैं इसको अंदर। देखो एक बार ये थोड़ा सा अंदर चला जाए फिर नहीं दिखेगा। तो गाइस अब दिखाता हूँ मैंने उसमें क्या क्या जुगाड़ करके उसकी आवाज़ आनी बंद कर दी। मेरे को ज़रूरत पड़ी, जैसे इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ी थी, देखो, क्योंकि थोड़ा बहुत इसकी वजह से ही मैं उसको सही से सेट कर पाया हूँ, अच्छे से लग पाया हूँ। देखो एक ये पतला चाकू ले लिया था मैंने, एक ये क्या कहते हैं मेरे को पता नहीं हो रहा है कि ये पेचकस है, ठीक है। तो इससे मैंने उसमें एक बार आवाज़ आनी बंद कर दी। तो मैं दिखाता हूँ अब आवाज़ आती है या नहीं आती है। तो ये देखो गाइस, अब नंबर प्लेट बजा के देखते हैं सबसे पहले। ये देखो, तो गाइस ये सुनो सबसे पहले नंबर प्लेट की आवाज़, ठीक है। देखो बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही, और पहले की आवाज़ सुनना, ठीक है। उसके गाइस बाद इसके ऊपर की आवाज़ देखो, पहले बहुत ज़्यादा बज रहा था, अब देखना
तो गाइस ये देखिए मैं सुनाता हूँ अब इसकी आवाज़। बिल्कुल देखो, बिल्कुल ही आवाज़ आनी बंद हो गई है। अब मैंने क्या क्या जुगाड़ बैठा है वो मैं बताता हूँ। ये देखिए, सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे इस तरफ के एरिया में, जो यहाँ पे पहले गाड़ी नहीं लेते उस टाइम पे यहाँ पे कागज़ चिपका हुआ होता है, जो डबल साइडेड टेप होती है वो चिपकी हुई होती है, मैंने वो हटा दी थी। इसकी वजह से यहाँ से थोड़ा लूज़ हो गया था, तो उसकी वजह से आवाज़ कर रहा था। मेरे पास टेप थी नहीं, तो मैंने क्या किया, उसमें कागज़ फंसा डाला, क्योंकि अभी ये कागज़ है तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि कागज़ ज़्यादा देर तक फंसा रहेगा और अच्छा भी रहेगा। और उसके बीच में यहाँ पे जो मैं हाथ कर रहा हूँ, यहाँ पे भी मैंने बीच में कागज़ डाल रखा है, पूरा बड़ा सा टाइप सा, ताकि उसमें जो प्रेशर पड़ा रहे तो वो चिपका हुआ ही रहे। और इसके पीछे देखिए यहाँ पे दोनों तरफ, इधर और उधर दोनों तरफ, और बीच में सेंटर में भी आपको धीरे से हल्का सा दिख रहा होगा, वहाँ पे भी मैंने कागज़ डाल रखा है। मतलब नंबर प्लेट को थोड़ा मोटा कर दिया, वैसे ही हरकत कर दी है मैंने। कागज़ डाल के इनको फंसा डाला है, ताकि ये इनको ज़रा सा भी घेर नहीं मिले और ज़रा सा भी हिले ना, इनकी आवाज़ सुनना बिल्कुल। देखो, छोटे मोटे जुगाड़ की मदद से उसमें आवाज़ आनी बिल्कुल बंद कर दी। मतलब थोड़ी बहुत आ रही है, तो जो समय मैं मान रहा हूँ टेप कर रहा हूँ तो उसकी खटखट की थोड़ी बहुत आवाज़ वो आ रही है। बाकी ऐसा कोई रियली नहीं है कि चलते चलते गाड़ी अब आवाज़ करेगी, अब बिल्कुल नहीं करने वाली, क्योंकि देसी जुगाड़ लगा है। मिनिमम कितना पैसा लगा होगा, कुछ नहीं, 1-2 रुपया, 1-2 रुपया भी नहीं मैंने तो, क्योंकि कागज़ लेकिन लगा तो डायरेक्ट मस्त हो जाएगा। ठीक, किसी और जुगाड़ के लिए अगर आपको पता हो कुछ अलग जुगाड़ एनएस में कर सकते हैं तो बताना ज़रूर, कमेंट जरूर से कर देना, तो वो भी ट्राई करेंगे। देसी जुगाड़ जिसमें पैसा वैसा ना लगता हो वैसा कुछ बताना, तो वो चीज़ मैं ज़रूर से ट्राई करूँगा। ठीक है गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।